जो महत्व प्रकृति को, नदियों को, जल को हमारे सनातन ने, हमारे शास्त्रों ने दिया, अगर उसका भी अनुसरण कर लें तो हम एक बहुत बड़ा परिवर्तन ला सकते हैं। और ये परिवर्तन आपको लाना ही पड़ेगा। त्राही होने से पहले, त्रासदियां आने से पहले आपको ये परिवर्तन लाना पड़ेगा, हमें ये परिवर्तन लाना पड़ेगा। और जब शासन इसको न समझे, जब आम आदमी इसको न समझे, तो मेरी एक अपील है कि हर बुद्धिजीवी वर्ग अपने तमाम व्यावसायिक और निजी कार्यों से थोड़ा वक्त निकाल करके सबसे विशेष ध्यान प्रकृति के और जल संरक्षण पे खर्च करे। हमें आपको करना चाहिए, बिल्कुल करना चाहिए। ये हमारी जिद होनी चाहिए, ये हमारी लड़ाई होनी चाहिए, ये हमारी पहली फंडामेंटल राइट होनी चाहिए, ये हमारी डिमांड होनी चाहिए।